टूल्स की हमें जरूरत होती है। अरे भाई ग्लव्स वगैरह देख, बैठे रहना, सारे साइड से वीडियो बन रहा है। एक बार इधर देखो बस स्टार्ट। धीरे धीरे करना जो भी काम करो। कहीं मिस्टेक करो कोई दिक्कत नहीं है, कट पीट होके वीडियो मस्त बनेगी आपकी। जो बात कर रहे हो तो नहीं आएगी ना, कुछ बात आवाज़ ही नहीं आएगी, कुछ है ना, आवाज़ ही नहीं आएगी। करना भर के मोबाइल थोड़ा टेढ़ा कर दो ताकि पूरे मोबाइल में आपका हाथ ना आए बस। फोन लेके आए, खोल दो, बता दो हाथ वाथ बताना होगा ज़्यादा। हाँ मैं जिसे जानवर से बोल रहा हूँ, तो आवाज़ आने वाला है। देखो कल आपको वीडियो बनाऊंगा 4 मिनट 50 सेकंड से ऊपर का नहीं बनेगा, 5 मिनट से कम का ही बनाऊंगा स्टार्टिंग वीडियो। जल्दी जल्दी करना है ना। इसे खोलो आँख बंद करके खोलो, कोई दिक्कत नहीं। आ रही वैसे भी। हाँ टूटा हुआ है तो देर पहले से टूटा हुआ है इस फोन का, टूटा हुआ हट जाएगा। हाँ हाँ अरे टूटे हुए कोई ध्यान नहीं देता। क्या करूँ बताओ। कोई टेंशन मत लो, इतना नहीं मत लो, पहला वीडियो आपका। अब डिस्प्ले इसका दिखाओ, आईएमई नंबर का टाइप। आईएमई नंबर मत दिखाना, मतलब हाँ ऐसे करके नीचे वाइब्रेटर को छू दो एक बार, मैं वाइब्रेटर लिख दूंगा वहाँ पे कि वाइब्रेटर है। वाइब्रेटर, माइक, एंटीना सेक्शन, ठीक है ना। फ़ोन को पलटो एक बार, रिसीवर पे कर दो। रिसीवर, हाँ टच कनेक्टर, हाँ एक बार फ़ोन पलट दो। चलो डिस्प्ले टूटा हुआ उठा, हाँ अरे वाह ग्लव्स पहन लिए, सही है। और कैमरे के सामने लाओगे, कैमरे फ्रंट कैमरा, हाँ ठीक है। अब उसको नीचे लगा दो, जल्दी। बैक कैमरा निकालो, फ्रंट कैमरा, बैक कैमरा है, हाँ बैक कैमरा है। बंद कर दे, बीच में दिखाओ उसको, सेंसर है वो, ठीक है लगा दो इसमें। बंद कर दे। सिम, मेमोरी कार्ड, पावर की मेमोरी कार्ड, सिम 1, सिम 2, बैटरी कनेक्टर, टच कनेक्टर, ठीक है, चार्जिंग जैक, ठीक है, फ्रंट कैमरा, बैक कैमरा, हैंड जैक दिखाई दिया।